हेलो दोस्तों, मैं अभी एक जंगल के अंदर हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ की वाटरफॉल है जो कि गोवा में है। और ये वाटरफॉल जंगल के बहुत अंदर है। और अगर आप लोग इधर घूमने के लिए आएंगे तो इधर आप लोग गाड़ी लेके नहीं आ पाएंगे, आपको गाड़ी दूर से रख के आना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आने के लिए अच्छा रास्ता नहीं है, आप लोगों को पैदल ही आना पड़ेगा। और अभी मैं और अंदर तक जा रहा हूँ जो कि पहाड़ के और ऊपर के है। और उधर जाके आप लोग को दिखाऊंगा कि ये वाटरफॉल कहाँ से शुरू होता है। और जिधर तक मैं जा पाऊंगा उधर तक मैं जाऊंगा। आप लोग ये वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं मैं अभी थोड़ा ऊपर आ गया हूँ। और ये जो वाटरफॉल है ये पूरा जंगल के अंदर है। और इसका नाम है ब्रह्म कमल वाटरफॉल। और यहाँ पे आने के लिए मैं बहुत मुश्किल से आया हूँ, इसीलिए आप लोग थोड़ा ये वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। और मैं अभी और जंगल के अंदर जाऊँगा और आप लोग भी ये वीडियो में बने रहिए, क्योंकि मैं दिखाऊंगा और अंदर कितना तक ये वाटरफॉल है। मैंने सुना है कि और अंदर में बहुत ही पहाड़ के जैसा है और ऊपर से वाटरफॉल आ रहा है, उसका जो नज़ारा है वो बहुत ही बेहतरीन है। और अभी आप लोग ये वीडियो में बने रहिए, मैं अभी जा रहा हूँ जंगल के अंदर।